निशु देशवाल को तो आप सभी जानते ही होंगे। निशु देशवाल को बचपन से ही ट्रैक्टर का बहुत शौक था। उनके पास 2 ट्रैक्टर थे, स्वराज 855 और जॉन डियर। वे अपने दोनों ट्रैक्टरों से शानदार स्टंट करते और वीडियो यूट्यूब चैनल पर डालते। धीरे धीरे उनकी ट्रैक्टर स्टंट वीडियो लोगों को बहुत पसंद आने लगी। लोग उन्हें ट्रैक्टर टोचन किंग के नाम से जानने लगे। 26 फरवरी 2024 को निशु भाई अपने स्वराज 855 से एक खास स्टंट कर रहे थे, पर दुर्भाग्यवश उसी दिन एक हादसे में उनकी मृत्यु हो गई। यह खबर सुनकर गांव और उनके चाहने वाले स्तब्ध रह गए। आज भले ही निशु देसावल हमारे बीच नहीं है, पर उनकी यादें और ट्रैक्टर स्टंट हमेशा दिलों में जिंदा रहेंगे। आई मिस यू भाई।